हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज जिस डिजीज़ के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक पल्मोनरी कंडीशन है जिसको फीवर विद ड्राई कफ आप कह सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। असल में होता क्या है कि बाज़ औक़ात हमें फीवर भी होता है और फीवर के साथ साथ हमें ड्राई कफ होता है। तो इस तरह के कंडीशन में अगर कोई पेशेंट आपके पास क्लिनिक में आता है तो आपने इसको किस तरह ट्रीट करना है और कौन से मेडिसिन आपने उसको देनी है। लेकिन ट्रीटमेंट से पहले मैं आपके साथ कुछ उसके साइन एंड सिम्टम और उसके इन्वेस्टिगेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ कि इस किस्म के पेशेंट कौन से पॉसिबल चीफ कंप्लेंट या आप साइन एंड सिम्टम कह दें उनके साथ आपके क्लिनिक में आ सकते हैं और फिर आपने उसकी कौन से टेस्ट करवाने हैं इन्वेस्टिगेशन में। तो शुरू करते हुए उसकी चीफ कंप्लेंट से। ज़ाहिर बात है उसको कफ होगी, लेकिन ड्राई कफ होगी, सोर थ्रोट, रनी नोज़ हो सकती है, नेज़ल कंजेशन भी हो सकता है, हेडेक होगी उसको, लो ग्रेड फीवर और फेशियल प्रेशर, नेज़ल कंजेशन की वजह से फेशियल प्रेशर हो सकते हैं उसको, एंड अगर रनी नोज़ है तो साथ में स्नीजिंग भी हो सकता है। तो ये कुछ पॉसिबल उसके चीफ कंप्लेंट ये हो सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये सारे जो साइन एंड सिम्टम है उसमें प्रेजेंट हो। इसमें से 2 भी हो सकती है, 3 भी हो सकते हैं, ना भी हो सकते, लेकिन ये कफ जो होगी उसको ये ड्राई कफ ये ज़रूर होगी और साथ में लो ग्रेड फीवर भी उसको हो सकता है। अच्छा, अब आपने इन्वेस्टिगेशन में क्या करना है, कौन से टेस्ट करने हैं आपने। आप CBC भी कर सकते हो, चेस्ट एक्सरे भी कर सकते हो, CXR, PVU, और साथ में अगर आपको लगे कोविड-19 का केस है, अगर आपको लगे तो आप कोविड-19 का टेस्ट भी आप उसका करवा सकते हो। तो अभी आते हैं मेन ट्रीटमेंट के बारे में कि आपने इस किस्म के जो पेशेंट है उसको आपने कौन से मेडिसिन देना है। मेडिसिन यहाँ पे आपने 4 किस्म के देने हैं। नंबर फर्स्ट आपने एंटीबायोटिक देना है, फिर एक कफ सप्रेसेंट आपने देना है, उसके साथ साथ आपने एंटी एलर्जी देनी है, और 4 नंबर पे आपने NSAID देना है फीवर के लिए। तो शुरू करते हैं। जो फर्स्ट टेबलेट है एंटीबायोटिक में आपके पास 3 ऑप्शन है। नंबर 1, अगर आपके पास अवेलेबल है कोई मॉक्सिक्लेव, मार्केट में किसी भी ब्रांड नेम के साथ आपको मिल सकते हैं। ये 625 mg में भी है और 1 ग्राम डोज में भी आपको मिल सकते हैं। अब पाकिस्तान में ये अगमेंटीन और केलामोक्स जो ब्रांड है ये बहुत ज़्यादा आसानी के साथ आपको मार्केट में मिल सकते हैं। अगर आपने 625 mg दिया है तो आप उसको TDS उसको दे सकते हो कि दिन में उसको 3 बार आप इसको एक टेबलेट खा सकते हो। अगर 1 ग्राम दिया है तो ये मेडिकेशन उसने दिन में 2 बार लेनी है। सेकेंड, अगर आपके पास कोई मॉक्सिक्लेव नहीं है तो सेकेंड ऑप्शन आपके पास एंटीबायोटिक में है एज़िथ्रोमाइसिन। ये भी टेबलेट फॉर्म में है, 500 mg है, लेकिन याद रखो कि आपने OD देना है। ये मैक्रोबेक, एजोमैक्स एंड जेट्रो इन ब्रांड नेम के साथ आपको मार्केट में इजीली मिल सकते हैं। और OD भी आपने किस तरह देना है कि शाम के वक्त यानी रात के वक्त इसने 1 टेबलेट लेनी है। अगर एज़िथ्रोमाइसिन भी टेबलेट आपके पास अवेलेबल नहीं है तो थर्ड ऑप्शन है आपके पास, वो है टेबलेट लिवोफ्लॉक्सिसिन 500 mg। ये भी आपने OD उसको देनी है और रात के वक्त उसने 1 टेबलेट खानी है। लेवोफ्लॉक्सिसिन जो आपको ब्रांड नेम लेफ्लॉक्स एंड लेवोक्सिन ब्रांड नेम के साथ आपको ये मार्केट में इजीली मिल सकते हैं। तो ये थे एंटीबायोटिक, 3 टाइप्स ऑफ एंटीबायोटिक मैंने आपको बता दिए। इनमें से एक आप चूज़ करो, उसको दे सकते हो जो भी आसानी के साथ आपके पास अवेलेबल है। एक एंटीबायोटिक आप उसको इनमें से दे सकते हो। सेकेंड नंबर पर आपने कफ सप्रेसेंट देना है, सिरप है, और कफ सप्रेसेंट में ड्राई कफ है तो आप हाइड्रेलिन DM, रेल्टस DM या कोरेक्स-डी, इन तीनों में से जो भी आपके पास क्लिनिक में है वो आप एज ए कफ सप्रेसेंट उसको दे सकते हैं। ये उसने TDS लेनी है, 2 स्पून उसने लेनी है दिन में 3 मरतबा।
थर्ड नंबर पर आपने देने एंटी एलर्जिक में आप टेबलेट लोराटिडिन 10 mg दे सकते हो। इसमें सोफिन है, लोरिन है, लोरिन NSA है एंड लोरिन। इन तीनों ब्रांड नेम के साथ आपको मार्केट में इजीली मिल सकते हैं। ये उसने ओडी का नहीं है, ये भी रात के वक्त है क्योंकि इसमें थोड़ा सा सेडेशन है। अगर लोराटिडिन नहीं है तो फिक्सोफेनाडिन, ये भी टेबलेट फॉर्म में है 60 mg या 120 mg, जो कि आपको फेक्जेट, टेल्फेस एंड फेक्सो इन ब्रांड नेम के साथ इजीली मार्केट में आपको मिल सकते हैं। और ये भी आपने उसको ओडी देना है, रात के वक्त एक टेबलेट उसने लेनी है। 4 नंबर पे जो है वो है एनसेड टेबलेट पैरासीटामोल, जो कि आपको पेनाडोल, कल्पोल एंड फेब्रोल ब्रांड नेम के साथ इजीली आपको मार्केट में मिल सकते हैं। तो ये था ट्रीटमेंट। अगर कोई पेशेंट आपके पास आता है और उसको फीवर है और साथ में उसको ड्राई कफ है, तो इन टेबलेट के साथ, इन मेडिसिन के साथ आप उसको ट्रीट कर सकते हो। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सके। थैंक यू।